फ्लिपकार्ट पे बिग बिलियन डे चल रहा होगा, इसमें हम एक सैमसंग का फोन ऑर्डर किए थे, उसमें काफ़ी अच्छा सा डिस्काउंट मिला है। उसको देखते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं, चलिए इसको कट करते हैं। ये है सैमसंग का F30 जो कि हम अभी ऑर्डर किए हैं फ्लिपकार्ट से। चलिए इसका देखते हैं। जैसे कि इसमें आपको 14,999 इसका MRP था। बिग बिलियन डे में इस पे बिग बिलियन डे पे काफ़ी उसमें ऑफर मिला है, मतलब कि डिस्काउंट मिला है। जैसे कि आप इसका MRP जब बिग बिलियन डे स्टार्ट हुआ था उसमें 9,999 था, जो कि SBI के क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने से उसे 10% और एक्स्ट्रा डिस्काउंट रहता है। ये मेरे फोन 8,400 कुछ है। तो ये रहा, लुक वाइज फोन काफ़ी मस्त है, सैमसंग का है। चलिए इसका ऑन करते हैं। फोन ये रहा, और इस बॉक्स में क्या क्या दिया है जो देख लेते हैं। एक एडाप्टर चार्जर है जो कि उतना खास लग नहीं रहा है, ठीक है। हेडफोन, आजकल सैमसंग भी हेडफोन नहीं देने लगा है। ओवरऑल फोन तो ठीक है, बट ये गलत बात है कि सैमसंग भी